अड़ूसा का पौधा भारत के सभी स्थानों में पाया जाता है। इसके पौधे को काटकर जमीन में गाड़ देने से दूसरा पौधा तैयार हो जाता है। कुछ लोग इसे खेत के मेढ़ों पर बाड़े की तरह लगा देते हैं। इसके पत्तों को गाय, बकरी या कोई अन्य जानवर नहीं खाते। अड़ूसा विशेषतः दो प्रकार का होता है। एक का फूल सफेद तथा दूसरे का काला होता है। इसे वासा, अड़ूसा, रूसा, बिसोटा, वासक, भीकड़ इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। अड़ूसा की पत्ती टीबी, दमा, श्वास, खांसी, कफ तथा एलर्जी को जड़ से मिटाने में पूर्णतः समर्थ है। अड़ूसा की पत्ती से वासारिष्ट, वासा अवलेह, वासा छार, वासा क्वाथ, वासादी बटी इत्यादि आयुर्वेदिक औषधियों का निर्माण प्राचीन काल से ही किया जाता रहा है। वासा का जड़ 12 ग्राम तथा गिलोय 10 ग्राम दोनों को कूटकर 200 ग्राम जल के साथ पकाकर काढ़ा बना लें। फिर ठंडा होने पर 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 4 बार सेवन करें तो श्वास, खांसी, टीबी, एलर्जी इत्यादि रोग कुछ ही दिनों में जड़ से समाप्त हो जाएगा। अड़ूसा की पत्तियों का 2 चम्मच रस आग में गर्म करें। फिर 1 चम्मच शहद तथा 3-4 काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर सेवन करें तो सभी प्रकार की कफ तथा खांसी में तत्काल राहत मिलती है। अड़ूसा के सूखे पत्र में धतूरे का थोड़ा सा पत्र मिलाकर चीलम में भरकर इसका धुआं पीने से श्वास का दौरा रुक जाता है तथा कफ पतला होकर आसानी से निकल जाता है। अड़ूसे की पत्तियों को कुचलकर पानी में उबालकर गुड़ मिलाकर सेवन करने से श्वास, खांसी, दमा, एलर्जी तथा टीबी जैसा खतरनाक रोग भी जड़ से समाप्त हो जाता है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।